हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? हम भी अच्छे हैं। आज देखिए कितना मौसम सुहाना है। ये बिल्कुल अंधेरा है, बिल्कुल एकदम अंधेरा है। ये देखिए, हालांकि मैं किचन से बना रही हूँ तो इसलिए दिखा दे रहे हैं। दूर तक एकदम अंधेरा है और आज हम घर ही पे हैं, तो थोड़ा सा सोचे कि पकौड़े का आनंद भी लिया जाए गरम गरम। तो आज मैं पकौड़ा भी बना रही हूँ। आज का मौसम बहुत ही ख़राब है, तो आज निकलने का मन भी नहीं किया। सारे स्टूडेंट को भी छुट्टी दे दिए। दूर से आती हैं तो उन लोग को भी बहुत सारी परेशानियां होंगी, इसीलिए मैं भी सोची कि आज थोड़ा सा रेस्ट ही कर लूँ। तो इसी वजह से घर में है। मौसम बिल्कुल ख़राब है। मौसम तो अच्छा भी लग रहा है देखने में, लेकिन ख़राब भी है। और मैं आपको दूसरी तरफ का भी नज़ारा दिखा रही हूँ कि कितना कैसे मौसम ख़राब है। शायद आप लोग की तरफ क्या है, सूर्य देवता निकले हैं कि नहीं निकले हैं। हमारे तरफ तो आज बिल्कुल सुबह से दर्शन 12:30 का होने को है, लेकिन अभी तक दर्शन दिए नहीं हैं। तो ऐसा कोहरा छाया हुआ है। हालांकि मौसम तो अच्छा लगता है, लेकिन थोड़ा सा काम धंधे वाले लोग को थोड़ा सा परेशानी होती है आने जाने में। तो सब्जियाँ आज हरी हरी सब्जी गरम गरम बनाएंगे और आनंदपूर्वक खाएंगे। ये देखिए कैसा है मौसम, है ना। बहुत एकदम कोहरा है, ठंडी भी बहुत तेज़ है, बर्फीली हवा। वैसे तो कल ही पता चल गया था कि मौसम आज का ख़राब होने वाला, क्योंकि दुकान से जब मैं आ रही थी शाम को तो एकदम जैसे लग रहा था कि शीतलहरी और बर्फीली हवा एकदम कानों तक पहुंच रही है। तो इस तरह का मौसम है, तो पता चल गया था कि सुबह का मौसम ख़राब होने वाला है। तो आपकी तरफ का मौसम कैसा है? हमारे तरफ तो ऐसा कोहरा है, अच्छा भी लगता है। ये गोभी के पकौड़े हैं। अभी ब्रेड पकौड़ा मैं बनाऊंगी। हरी मिर्च के पकौड़े सर्दियों में खाने का आनंद ही कुछ और होता है। मैं आपको छत का नज़ारा दिखा रही हूँ। देखिए हमारे कितने सुंदर सुंदर फूल हैं, ये दिख रहे हैं आपको। ये सुंदर सुंदर फूल है। ये डालिया है। ये देखिए क्रिसमस फूल है, पर्पल कलर का 3 वैरायटी है। ये येलो है, ये वाइट है, ये मैरून ऑरेंज है। देखिए ये रोज़ है। बहुत सारे सर्दियों में रोज़ आते हैं, बहुत सारे गुलाब खिल रहे हैं और भी वैरायटीज़ लगे हुए हैं रोज़ के। यहीं पे एंड करते हूँ, तब तक ले गुड बाय।